इस तरह से चुनाव के माहौल में चुनाव चल रहा है चुनाव चल रहा है और ईडी, सीबीआई, सी बी भारतीय जनता पार्टी की जो विरोधी है उनको इस तरह से तकलीफ दे रहे हैं तो लोगों के मन में गुस्सा तो होगा ही अगर कुछ गलती की है तो वहाँ भी सरकार है वहाँ पुलिस है वहाँ भी अपने राज्य की जाँच एजेंसी है वो तो अपना काम करेगी काय उम्मीदवार दिल्ली मजे काय का गुना काय ज्यांच्या ईडीच्या चौकश आहे ते भाजपात जाऊन ते उमेदवार होऊ शकतात ज्यांच्यावर खटले दाखल झाले आहेत ही ती चौकशी आहे आणि ज्यांच्या गुन्ह्यांवर मोदींनी हल्ले केलेले आहेत ते आणि त्यांच्या बायका मुलं ते स्वतः भाजपचे आणि त्यांच्या आघाडीचे युतीचे उमेदवार होऊ शकतात आणि तुम्हाला अमोल कीर्तीकरवरती प्रश्न पडलाय कोणाला प्रश्न पडला अमोल कीर्तिकरांवर पुरी संस्था आहे पूरी संस्था जो है देश की महत्वपूर्ण ऊपर ने कब्जा कर लिया है इंक्लूडिंग सुप्रीम कोर्ट राइट्स कौन करेगा आपके लोग ही करेंगे ना चुनाव जीतने के लिए दंगे करवाने की जरूरत किसको पड़ती है भारतीय जनता पार्टी को पड़ती है यह प्रधानमंत्री की जिम्मेदारी है यह कहना कि हम राइट्स दंगे नहीं होने देंगे लेकिन आप चाहते हैं दंगे हो जाए और उस माहौल में हम चुनाव में जाए हिंदुत्व का नाम लेकर ये दोनों पार्टियां हैं और दोनों बड़े नेता है मेहबूबा जी और फारूक जी दोनों इंडिया ब्लॉक के बड़े नेता है दोनों रीजनल पार्टीज हैं दोनों की अपने अपने वहां भूमिका है अपने-अपने ताकत है अगर दोनों में से कोई भी जीतता है तो जीतेगा इंडिया ही जैसे केरल में जैसे केरल में है यही स्थिति यही परिस्थिति पश्चिम बंगाल में है तो ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं कल महाराष्ट्र का जो सबसे बड़ा शुभ दिन होता है गुड़ी पाडवा मराठी नववर्ष उस मुहूर्त पर कल 11 बजे कल 11 बजे शिवालय जो शिवसेना का पार्टी ऑफिस है वहाँ 11 बजे महाविकास आघाड़ी की ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी संयुक्त पत्रकार परिषद जहाँ शरद पवार जी उद्धव ठाकरे जी बाला साहेब थोरा जी पृथ्वीराज जी वर्षा गायकवाड़ जी और शिवसेना के भी सभी प्रमुख नेता उपस्थित रहेंगे मुझे लगता है महाविकास आगाड़ी में सब कुछ ठीक है और ठीक हो गया है ये बताने के लिए ये पत्रकार परिषद है हमारे आगाड़े में कोई भी बिगाड़ी नहीं है बिगाड़ी तो मुझे सामने दिख रही है अब तक उनकी सीट शेयरिंग नहीं हो गई है की चमता चल रही है बहुत से जो सीटिंग एमपी थे शिंदे गुट के उनकी उम्मीदवारी कट गई है बहुत तो सी बात है माँ विकास आगाड़ी में सब कुछ ठीक चल रहा है और इसीलिए हम सब मिलकर एक ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस लेकर जनता के सामने जाएंगे दस साल के बाद भी दर दर भटकना पड़ता है यहाँ वोट मांगने के लिए योगी जी को आना पड़ता है आ? योगी जी ने अपने राज्य में रुकना चाहिए वहाँ की स्थिति बीजेपी की बहुत गंभीर है मुझे मालूम है अभी मोदी जी को तो क्या है सब पूरा सरकारी तामाम लेकर कोर्ट मांगने जा रहे हैं ये कोड ऑफ कंडक्ट का उल्लंघन है ये सबको मालूम है, सब है। पूरे सरकारी विमान सरकारी ताम सब लेकर एक पार्टी के लिए वोट मांगना प्राइम मिनिस्टर को ये पता होना चाहिए ये कोड ऑफ कंडक्ट का उल्लंघन है आघाड़ी कि युति मधे जागा वाटता एखाद दुसरा जागे अच्छी कार्यकर्त्या जी भूमिका आती त्या भूमिकेपुढे नेत्यांना थोडं झुकावं लागतं मग समजूत काढली जाते त्यातून मार्ग निघतो नाना पटोले बोलतील किंवा बाळासाहेब थोरात काही बोलत असतील तर त्यांच्या कार्यकर्त्यांच्या भावना आहेत त्या त्या भागातल्या मग शिवसेनेच्या सुद्धा अशा प्रकारच्या भावना काही ठिकाणी झाल्या आम्ही त्यांना शांत केले काही ठिकाणी राष्ट्रवादी काँग्रेसचा आग्रह होता कार्यकर्त्यांचा पण आता काही ठिकाणी सी पी आय एम सी पी एम सी पी आय एम यांना काही जागांसंदर्भात आग्रह होता त्यांच्याशी चर्चा करून कार्यकर्त्यांशी चर्चा करून आणि काही मार्ग काढलेला आहे याचा अर्थ असा नाही की कुणी टोकाची भूमिका घेत आहे वेगळेवेगळे पक्ष एकत्र येऊन आघाडी बनते किंवा युती महायुती का युती होत असते कार्यकर्त्यांचं मन राखणं ही प्रत्येक नेत्यावरती एक फार मोठी जबाबदारी असते पण मला वाटतं काल संध्याकाळपर्यंत सगळे विषय संपलेले आहेत आणि म्हणूनच आम्ही ठरवलं की आपण सगळ्यांनी एकत्र उद्या गुढीपाडव्याच्या मुहूर्तावर आपण पत्रकारांसमोर जनतेसमोर जाऊया आणि त्यानुसार उद्या अकरा वाजता शिवालयामध्ये संयुक्त पत्रकार परिषद ठरवलेली आहे